أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا نحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين صدق الله العلي العظيم 31 نمبر کی آیت سورہ سبا 31 نمبر کی آیت تک بیان پہنچا تھا سورہ سبا جو 34 نمبر کا سورہ ہے اور اسی سے آج ہم پھر شروعات کر رہے ہیں کفار یہ کہتے ہیں کہ ہم نہ اس قرآن پر ایمان لائیں گے اور نہ اس سے پہلے والی کتابوں پر تو کاش آپ دیکھتے جب ان ظالموں کو پروردگار کے حضور کھڑا کیا جائے گا اور ہر ایک بات کو دوسرے کی طرف پلٹائے گا جن کو کمزور سمجھ لیا گیا ہے وہ اونچے بن جانے والوں سے کہیں گے کہ اگر تم درمیان میں نہ آ گئے ہوتے تو ہم سب صاحب ایمان ہو گئے ہوتے یہ جو یہاں کے اوپر بیان ہوا ہے یقیناً یہ ہر دور کا المیہ ہے جو نیچے کا طبقہ ہوتا ہے یہ لا علم ہوتا ہے سادہ ہوتا ہے بھولا ہوتا ہے یہ جو اوپر والے ہوتے ہیں ان کو سب معلوم ہوتا ہے حقیقت یہی ہے کہ جتنے بھی آج آپ مسلمانوں میں دیکھ لیجئے یہ جو جتنے بھی فرقے ہیں ان سب کے علماء کو پتہ ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط لیکن روزی روٹی چلتی رہے اس وجہ سے کچھ کہنے کا نہیں اور ایسے ہی چلاتے رہنے کا اس کو قیامت کے دن یہ جن کو یہ چلا رہے تھے ان کو پکڑیں گے اونچے والے نیچے والے اونچے والوں کو پکڑیں گے کہ تمہاری وجہ سے جو ہے ہم آج جہنم میں جا رہے ہیں کہ اگر تم بیچ میں نہ ہوتے تو آج ہم جنت میں ہوتے لیکن تم بیچ میں تھے اور تم نے ہم کو صحیح بات نہیں بتائی جس کی وجہ سے آج ہم غلط راستہ اختیار کر کے تم غلط کو صحیح بتاتے رہے اور باطل کو حق سمجھاتے رہے جس کے نتیجے میں آج ہم جہنم میں جا رہے ہیں یہ ہر دور میں بڑے لوگوں کا طرز عمل رہا ہے کہ پہلے جاہل افراد کو دھوکہ دے کر اپنے ساتھ کر لیتے ہیں اور جب کام بگڑ جاتا ہے تو اپنے کو بالکل بریو ذمہ ثابت کرتے ہیں اور جب بات واضح ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ نہیں ہم کچھ نہیں ہیں ہم سے کوئی لینا دینا قیامت کے دن بھی یہ کہیں گے کہ ہم سے کیا لینا دینا تم کو بھی تو اللہ نے عقل دی تھی اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے اور یہ جاہلوں کی جہالت ہوتی ہے کہ اس کے باوجود ان کے پیچھے لگے رہتے ہیں لیکن یہ سب اس دار دنیا تک ہے
आखिरत का अजाब सामने आने के बाद ये सारे फलसफे खत्म हो जाएंगे और किसी की होशियारी या बेवकूफ़ी काम ना आएगी, और अजाब की शिद्दत देखकर सब एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराएंगे। एक ये कहेगा कि तेरी वजह से आया, वो कहेगा कि नहीं तेरी वजह से मैं जा रहा हूँ, वो कहेगा कि नहीं तेरी वजह से हुआ। और जाहिलों का दावा ये होगा कि ये बड़े लोग ना होते तो हम राह रास पर आ जाते, हमें तो इन बड़े लोगों ने गुमराह किया है। दारे दुनिया में इस सूरत हाल का एक नक्शा शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद देखा गया कि कत्ल तक सब ईद मना रहे थे। जब तक इमाम हुसैन कत्ल नहीं हुए, इमाम हुसैन के कत्ल तक सब ईद मना रहे थे, और कत्ल के बाद यजीद इब्ने जियाद शिम्र सब ने एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराना शुरू कर दिया। इब्ने जियाद उमर साथ कहता था नहीं ये अगर यजीद ना होता तो यह ऐसा ना होता, और यजीद कह रहा था नहीं हमने ये थोड़े कहा था कि कत्ल कर देना, अगर ये इब्ने जियाद ना होता तो ये ना होता। सब एक दूसरे को जिम्मेदार ठहरा रहे थे और कोई इस वाकये की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं था, जबकि कयामत में सबको इसकी सजा भुगतना पड़ेगी। शिम्र को भी मिलेगी, उमर सात को भी मिलेगी, इब्ने जियाद को भी मिलेगी, यजीद को भी मिलेगी, सब सजा के मुस्तहक होंगे। तो बड़े लोग कमज़ोर लोगों से कहेंगे कि क्या हमने तुम्हें हिदायत के आने के बाद इसके कबूल करने से रोका था? हरगिज़ नहीं, तुम खुद मुजरिम थे। मैंने कहा ना कि बड़े लोगों पर जब एतराज़ होगा ये लोग करेंगे, तो बड़े लोग कहेंगे कि आप हमको क्यों कोस रहे हो, तुम भी तो अकल रखते थे, तुम क्यों हमारे पीछे पीछे आ गए, तुम बदल देते अपना मज़हब, बदल देते अपना रास्ता। और कमज़ोर लोग बड़े लोगों से कहेंगे कि ये तुम्हारी दिन रात की मक्कारी का असर है, जब तुम हमें हुक्म देते थे कि खुदा का इनकार करें और उसके लिए मिसल करार दें, और अजाब देखने के बाद ये लोग अपने दिल ही दिल में शर्मिंदा भी होंगे, और हम कुफ्र अख्तियार करने वालों की गर्दन में तौक भी डाल देंगे। क्या इनको इसके अलावा कोई बदला दिया जाएगा जो अमाल ये करते रहे हैं? और हमने किसी बस्ती में कोई डराने वाला नहीं भेजा, मगर ये कि उसके बड़े लोगों ने यह कह दिया कि हम तुम्हारे पैगाम का इनकार करने वाले हैं। हर बस्ती में, हर कौम में, हर जगह जहाँ जहाँ के ऊपर भी तबलीग का सिलसिला रहा, अल्लाह की तरफ से हिदायत का इंतज़ाम हुआ, सबसे पहले जो मुखालफत की बड़े लोगों ने की है, चाहे वो ताकत के लिहाज से हों चाहे दौलत के लिहाज से हों, उन लोगों ने सबसे पहले मुखालफत की। ये कुरान कह रहा है, और हमने किसी बस्ती में कोई डराने वाला नहीं भेजा, मगर ये कि उसके बड़े लोगों ने यह कह दिया कि हम तुम्हारे पैगाम का इनकार करने वाले हैं, और ये भी कह दिया कि हम अमवाल और औलाद के एतबार से तुमसे बेहतर हैं और हम पर अजाब होने वाला नहीं है। यानी जब नबी ये खुदा रसूल खुदा डराते थे तो कहते तुम्हारी हैसियत ही क्या है, हमसे ज़्यादा तुमसे ज़्यादा हमारे पास माल है, तुमसे ज़्यादा हमारा बड़ा ख़ानदान है, लिहाजा हम तुम्हारी बात क्यों माने, हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे। और तुम्हारे अम्वाल और औलाद में कोई ऐसा नहीं है जो तुम्हें हमारी बारगाह में करीब बना सके, अलावा उनके जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए, तो इनके लिए उनके आमाल का दोहरा बदला दिया जाएगा, और वो झरोकों में अमन अमान के साथ बैठे होंगे। और जो लोग हमारी निशानियों के मुकाबले में दौड़ धूप कर रहे हैं वो जहन्नम के अजाब में झोंक दिए जाएंगे। यानी जो अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं उन निशानियों के ऊपर पर्दा डाल रहे हैं, उन निशानियों के ज़रिए से अल्लाह तक पहुँचने नहीं दे रहे हैं, उन निशानियों को शिर्क और बिदत करार दे रहे हैं, क़यामत के दिन वो सख्त से सख्त अजाब में मुब्तला किए जाएंगे। बेशक हमारा परवरदिगार अपने बंदों में जिसके रिस्क में चाहता है वसअत पैदा कर देता है, उसको ज़्यादा कर देता है, उसको बढ़ा देता है, और जिसके रिस्क में चाहता है तंगी पैदा कर देता है, उसको कम कर देता है। और जो कुछ उसकी राह में खर्च करोगे वो उसका बदला बहरहाल अता करेगा। परवरदिगार आलम की बारगाह में या उसकी राह में जो खर्च किया जाए उसको कर्ज नहीं रखता, बल्कि उसको मैं फ़ायदे के उसको वापस कर देता है, और वो बेहतरीन रिस्क देने वाला
है बस आज यहीं तक, और इसके बाद इंशाल्लाह जो 40 नंबर की आयत से बयान है वो इसके बाद वाले हफ्ते में और इसके बाद वाले दर्स में आपकी खिदमत में बयान होगा। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ پروردگار فرماتا ہے کہ جو ذرہ برابر نیکی کرے گا اسے بھی پائے گا اور جو ذرہ برابر برائی کرے گا اسے بھی پائے گا۔ عام طور سے جو بہت آسانی کے ساتھ ہم گناہ کو حاصل کرتے ہیں انہی میں ایک گناہ کا نام ہے غیبت، دوسرے کی برائی کرنا۔ جہاں بھی ایک سے دو ہوئے، دو سے تین ہوئے، اپنے مسائل کے اوپر ڈسکس کرنے کے بجائے ہم دوسروں کی عیب جوئی کرنے لگتے ہیں، اس کی کمیوں کو تلاش کرنے لگتے ہیں، اس پہ باتیں کرنے لگتے ہیں، جس کے لیے پروردگار عالم سورہ حجرات میں ارشاد فرماتا ہے ترجمے پہ اکتفا کرتے ہوئے کہ تم میں سے کوئی دوسرے کی غیبت نہ کرے۔ کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرے گا کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ صاف صاف یہ سورہ حجرات، اس کی آیت۔ جناب ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ سے سوال کیا غیبت کسے کہتے ہیں، فرمایا اپنے بھائی کی ایسی باتوں کو بیان کرنا جو اسے سنے تو بری لگے، بھلے اس کے اندر وہ عادت ہو کیوں نہ، لیکن اگر اسے برا لگتا ہے تو نہیں کہنا چاہیے، اسے غیبت کہتے ہیں۔ اور جو اس میں نہ ہو اور ہم بیان کریں تو اسے کہتے ہیں بہتان، یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ قرآن نے، حدیث نے اس کے بھی بہت زیادہ ممانعت کی ہے۔ چھٹے امام فرماتے ہیں غیبت کرنے والے کو اپنی سلامتی کی امید نہیں رکھنا چاہیے۔ کبھی بھی دوسرے کی بدگوئی کرنے والا، برائی کرنے والا سلامت نہیں رہ سکتا ہے، سلامتی ختم ہو جاتی ہے۔ ملعون ہے وہ جو اپنے مومن بھائی کی غیبت کرے، معصومین نے اسے ملعون کے الفاظ سے یاد کیا ہے۔ رسول اللہ شب معراج میں کچھ ایسے لوگوں کے پاس سے گزرے جو اپنے چہرے کو اپنے ناخون سے نوچ رہے تھے، تو رسول اللہ کہتے ہیں کہ میں نے جبرائیل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں، انہوں نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو دوسرے لوگوں کی غیبت کرتے ہیں اور ان کی بے عزتی میں مصروف رہتے ہیں۔ ہر آن کیسے کسی کو ذلیل کیا جائے، کیسے کسی کو رسوا کیا جائے۔ قرآن کیا کہتا، تو عز من تشا تو ذل من تشا، اللہ جسے چاہتا ہے عزت عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے۔ یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، صرف انسان دوسروں کی غیبت کر کے اپنی آخرت کو خراب کرتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں غیبت کا ترک کرنا اللہ کے نزدیک ہے۔ اسباب فراہم ہو گئے، دو چار چھ بیٹھے ہیں، شروع ہو گئے، اب ہم روک بھی نہیں پا رہے ہیں، لیکن اگر اٹھ کے چلے گئے تو اپنے کو تو بچا لیا اور روک دیا تو کتنی اچھی بات ہے۔ کہتے ہیں غیبت کا ترک کرنا، اگر سارے اسباب مہیا ہو گئے پھر بھی آپ رک گئے
तो अल्लाह के नज़दीक खुजू व खुशू के साथ अदा की जाने वाली 10,000 रकात नमाज से ज़्यादा महबूब है। कहीं चार आदमी बैठिए, ज़िक्र इलाही करिए, ज़िक्र अहले बैत करिए, अगर आपने अपने को बचा लिया, अज़बाब फराहम हो गए थे, ये किसी ने जुरात करके हिम्मत करके इतना का छोड़िए भाई, दूसरों अपनी की जाए, अपनी क्या मसाइल हैं, अपनी क्या मुश्किलात हैं, हमें कैसे जीना चाहिए, तो समझ जाइए अगर ये चीज़ रुक गई 10,000 रकात नमाज से बेहतर जो खुजू व खुशू के साथ पढ़ी जाए। एक शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने किसी शख्स की गीबत की, आपने फरमाया ए फला गीबत से बाज आ जा, रुक जा, क्योंकि ये जहन्नम के कुत्तों का सालन, जहन्नमी जिस सालन को खाएंगे वो ये है गीबत। गीबत कौन करता है? ऐबदार लोग ये चाहते हैं जिनका दामन किसी भी बुराई से बचा ही नहीं, चोरी तो इनके पास है, रहजनी तो इनके पास है, बदकारी तो इनके पास है, ऐबदार लोग ये चाहते हैं कि दूसरों के ऐबों का चर्चा होता रहे। वो तो ऐबदार है ही, लेकिन वो ये भी चाहता है कि सबका चर्चा होता रहे ताकि मेरे ऐब का उतना एहसास ना हो, इनके अपने ऐबों के लिए बहाना और मौका मिल जाए। पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं जो किसी मुसलमान मर्द या औरत की गीबत करता है अल्लाह ताला 40 शब और रोज की नमाजों और रोज़ों को कबूल नहीं करता। अब हम मुसल्ले पे तो पहुँच आए, नमाज जमात पे तो पहुँच आए, लेकिन उससे पहले जो इतनी सारी मीटिंगें की उसमें गीबतें की, अल्लाह कह रहे 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं करता, रोज़ा कबूल नहीं करता। किसकी वजह से? गीबत की वजह से। फिर फरमाते हैं जो शख्स किसी मोमिन की माह रमज़ान में गीबत करता है उसे इसके रोज़ों का अज्र नहीं मिलता। सुबह से शाम तक भूखा और प्यासा रहा, लेकिन जब वहाँ पहुँचेगा नाम आमाल खाली, कुछ नहीं। तो कभी कभी हम इन गुनाहों को बहुत मामूली, यानी आप गुनाहों में देखें जितनी आसानी से ये गुनाह होता है शायद ही कोई होता हो। ये ज़बान जो है इससे बहुत सारे गुनाह होते हैं और बहुत सारी नेकियों का ज़रिया, लेकिन यही है कि इस ज़बान को चलाना कहाँ पे है और इसे रोकना कहाँ पे है। पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कयामत के दिन एक शख्स को लाकर अल्लाह ताला की हुजूर में खड़ा किया जाएगा, इसका नामे आमाल उसे दिया जाएगा जिसमें वो अपनी नेकियां लिखी हुई नहीं देखेगा, नमाजें मैंने पढ़ी, रोज़े मैंने रखे, हज मैंने किया, ये किया ये किया, नामे आमाल खोल रहा है, अरे इसमें तो कुछ नहीं, बिल्कुल खाली। इलाही अरे मेरे परवरदिगार ये मेरा नामे आमाल नहीं है, क्योंकि मैं इसमें अपनी इताअत और नेकी नहीं देख रहा हूँ। उसे जवाब मिलेगा तेरा रब ना तो भटका है और ना ही भूला है, बल्कि तेरे सारे अमल लोगों की गीबत की वजह से बर्बाद हो गए। फिर उस शख्स को लाया जाएगा और उसे उसका नामे आमाल दिया जाएगा तो वो उसमें बहुत सारी नेकियां लिखी देखेगा। इस पर वो कहेगा इलाही ये मेरा नामे आमाल नहीं, देख रहा है अरे 3 हज किए, 5 ज्यारतें की, इतना ही जिंदगी में एक मरतबा भी नहीं किया था, लेकिन मामला क्या हुआ?
कुछ लोग इसकी बुराई कर रहे थे, वो हज भी कर रहे थे, ज़ियारत भी कर रहे थे, वो सारी की सारी इधर ट्रांसफर हो गया। उनकी अच्छाइयां इनके नामे आमाल में आ गई, इनकी बुराइयां उनके नामे आमाल में चली गई। तो मालूम ये हुआ कि हम मान लीजिए रोज नमाज जमात में हैं, हर जुमेरात को रोजा रख रहे हैं, हम दूसरे खैर व खैरात कर रहे हैं, लेकिन जब हमारा नामे आमाल हमारे पास आएगा तो हम कहेंगे परवरदिगार ये तो हमारा है ही नहीं, इसलिए इसमें तो कोई नेकियां नहीं, हम तो बहुत सारी नेकियां कर रहे थे, ये किस वजह से खत्म हो जाएगी? गीबत की वजह से। फिर क्या होगा कि इसकी वजह से सारे जो है बर्बाद हो गए, और जब उसको लाया जाएगा तो उसके नामे आमाल में ढेर सारी नेकियां मिलेंगी। इस पर वो कहेगा इलाही ये मेरा नामे आमाल नहीं है, क्योंकि मैंने तो न इनमें से कोई भी नेकी नहीं की थी। उसे जवाब मिलेगा कि फला शख्स ने तेरी गीबत की थी, लिहाजा उसकी नेकियां तेरी तरफ पलटा दी गई। लिहाजा आप देखें कि लोगों का एक साथ जमा होना बहुत अच्छी चीज है, और परवरदिगार आलम उस इज्तिमा को बहुत पसंद करता है जिसमें जिक्र इलाही हो, जिक्र अहले बैत तय्यिबून ताहरीन व अंबिया और मुरसलीन हो, उस इज्तिमा को बहुत पसंद करता है। लेकिन अगर कहीं पे हम इकट्ठा हो जाएं और गीबत शुरू हो जाए तो अब समझ जाइए कि ये बहुत बड़ा, इसीलिए इसे गुनाह कबीरा कहा है। और अल्लाह ने क्या कहा, अपने मुर्दा भाई के गोश्त को खाने से तशबीह दी। लिहाजा ये अमल जो है हमारी सारी नेकियों को खत्म कर देगा, हमारी सारी अच्छाइयां खत्म हो जाएंगी। किसके नामे आमाल में चली जाएंगी? जिसकी हम गीबत कर रहे हैं। लेकिन खुदा ना खास्ता हम ये कह रहे हैं कि वो तो ऐसा है, लेकिन हकीकत में वो ऐसा है भी नहीं, तो इसे कहते हैं बोहतान। इसमें अगर इस्लामी शरीयत हो तो सज़ा भी उसे मिलेगी, और बहरहाल आखरत की सज़ा है ही। लिहाजा दुआ करते हैं परवरदिगार हम सब को गुनाहान कबीरा और सगीरा से बचने की तौफीक इनायत फरमा, हाज़रीन की दिली हाजात को पूरा फरमा, परवरदिगार इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके ऐवान व अंसार में शुमार फरमा। वक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस जी। माशाल्लाह 10 मिनट अभी आपकी खिदमत में हैं, और अगर कोई सवाल आपका है तो फरमाइए, वरना तो फिर हम खुद अपना बयान जारी रखें। जी फरमाइए। खाने के ऊपर जिसके ऊपर हम मासूम का हदिया दे रहे हैं उसी के ऊपर फातिहा कर सकते हैं, यही सवाल है ना? जिस खाने के ऊपर मासूम का हदिया दे रहे हैं यानी नज़र कर रहे हैं उसी के ऊपर फातिहा दें, ये चलेगा? यही सवाल है ना? फातिहा अलग चीज़ है, खाना अलग चीज़ है, खाने का ताल्लुक़ फातिहे से है ही नहीं है, नज़र का ताल्लुक फातिहे से या उसे खाने से है ही नहीं। नज़र अलग चीज़ है, ये जो आप सूरे पढ़ते हैं, सलवात पढ़ते हैं, सूरे पढ़ते हैं, ये अलग चीज़ है, खाना खिलाना अलग चीज़ है। आप कुछ ना पढ़वाओ, सिर्फ मासूमीन के लिए खाना खिलाओ, ये अलग चीज़ है, ये भी नज़र है। ये आपने खाना ही नहीं खिलाया, सिर्फ सूरे पढ़वा दी, ये अलग चीज़ है। होता है कभी कभी कि मालूम हुआ कि सूरे तो पढ़वा दिए लेकिन नमाज ख़त्म हुई है, मसलन कोई और प्रोग्राम है, कब भाई आप मासूमीन अलैहिस्सलाम को नज़र कर दो या उनको हदिया कर दो। तो सूरे या सलवात ये अलग मसला है, खाना खिलाना अलग मसला है। हमारे यहाँ हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जब खाना सामने रखा जाए, खाना हो
और बाकायदा अहतमाम के साथ उसके ऊपर नज़र दिलाई जाए या फातिहा किया जाए तो हम समझते हैं कि नज़र हुई या फातिहा हुआ। लेकिन अगर खाना सामने नहीं रखा गया तो हम समझते हैं पहुंचा ही नहीं, हम समझते हैं पहुंचा ही नहीं, जबकि खाना अलग चीज़ है, फातिहा या नज़र अलग चीज़ है। आप खाना जिसको भी नाम से भी, अगर मासूमीन के नाम से खिलाना है मासूमीन के नाम से खिलाओ, मरहूमीन के नाम से खिलाना है मरहूमीन के नाम से खिलाओ। ये जो आप सूरा और सलवात पढ़ रहे हो, अगर मासूमीन की खिदमत में हदिया किया है तो उसकी जज़ा और उसका सवाब है, अगर मरहूमीन को आपने बख्शा है तो यकीनन उनको सवाब मिलेगा, उसमें कोई टकराव की या इख्तिलाफ की बात नहीं है। खाने से इसका कोई लेना देना ही नहीं है कि अगर खाना हो तो ही फातिहा होगा या खाना हो तो ही जो है वो होगी हदिया होगा। हदिया अलग चीज़ है, फातिहा अलग चीज़ है, खाना अलग चीज़ है। आप खाना है, आपने फातिहा नहीं कराया, सिर्फ एक किसी को भी किसी मोमिन को अपने मरहूमिन की खुशनूदी के लिए खाना खिला दिया, आपने कहा मौलाना आज हमारे घर आइए खाना खाइएगा, आपने नियत की कि आज हम मौलाना को खाना खिला रहे हैं अपने वालिदैन की खुश के इस हाले सवाब के तौर के ऊपर, अब आप कुछ कहो न कहो, पढ़ो न पढ़ो, उनको सब मिला, मिल गया सवाब, उनको सवाब मिल गया उनको। आपने ख़ानदान वालों को जमा किया कि आज हम ये ख़ानदान वालों को जमा कर रहे हैं और आज क्योंकि विलादत का दिन है लिहाजा मासूमीन अलैहिस्सलाम की खुशनुदी में आज हम ये खाना खिला रहे हैं, अब आप हदिया दो न दो, ये खाना मासूमीन अलैहिस्सलाम की खुशनुदी में खिलाया है, इसकी जजा इसका सवाब आपको मिल गया। हाँ, अब अगर सूरे पढ़ दो सलवात पढ़ दो तो और भी सवाब में इजाफा हो जाएगा। साफ हो गई बात जी? जी सही बात है, चचा था रसूलुल्लाह का चचा था, और इसके अलावा भी और भी चचा थे रसूलुल्लाह के, और ये आखिर तक रसूलुल्लाह की मुखालफत करता रहा, यहाँ तक के रसूलुल्लाह ने इसके लिए बद्दुआ की और कुरान मजीद में इसके लिए बाकायदा सज़ा और अजाब दुनिया ही में इसके लिए मुय्यन हुआ, तब्बत यदा अबी लहब व तब, ए अबू लहब तेरे हाथ टूट जाए, इतना ज़्यादा इसने रसूलुल्लाह को अजियत दी थी और सताया था और परेशान किया था। अरे ये तो चचा था, जब बेटा मुखालिफ हो सकता है तो अगर चचा मुखालिफ हो गया तो क्या, जनाबे नूह का बेटा जनाबे लूत तो जनाबे नूह की सौजा, और ऐसे ही और तारीख़ में आपको नमूने मिल जाएंगे, तो अगर रसूलुल्लाह का चचा अगर मुखालिफ हुआ तो उसमें कोई ताज्जुब की बात थोड़े है। आज ये जो है, और कोई अभी है 5 मिनट अपने पास जी, और ये 5 मिनट इसीलिए होते हैं ताकि अगर आपको कोई, और सवाल हम इसीलिए रखते हैं ताकि इसके ज़रिए से सबको मालूम पड़े जी। हाँ, गदीर के मैदान में मौला अली के साथ इमाम हसन इमाम हुसैन साथ में थे कि नहीं थे? आम तौर से तकरीबन कहा यह जाता है कि गदीर के मैदान, जो आखिरी हज रसूलुल्लाह ने किया था, इस मौके के ऊपर रसूलुल्लाह के साथ तकरीबन पूरा रसूल का ख़ानदान था, यानी यहाँ तक कि जनाब फ़ातिमा। अब अगर अमीरुल मोमिनीन और जनाब फ़ातिमा थे वहाँ पर तो नामुमकिन है कि इमाम हसन इमाम हुसैन ना हो, एक ये दलील हो सकती है, अगरचि किताबों में हमने नहीं देखा है कि वहाँ आया थे कि नहीं थे, लेकिन ये दलील, क्योंकि जनाब फ़ातिमा का वजूद साबित है कि जनाब फ़ातिमा गदीर में थी और आपने हज बजा लाया, तो अगर जनाब फ़ातिमा थी, अमीरुल मोमिनीन थे, रसूलुल्लाह थे, तो यकीनी तौर के ऊपर इमाम हसन इमाम हुसैन भी साथ में होंगे जी। जी, और कोई सवाल? सवाल आप लोग पहले से लिख के हफ्ते में कोई जहन में आया करे ना तो रख लिया कीजिए।
या उसको याददहानी कर लिया कीजिए कि अब किस दर्स में इसको पूछेंगे। और उसका फ़ायदा सवाल का ये होता है कि सवाल एक का होता है और मालूमात सबको हो जाती है। इस वजह से मैं सवाल कहता हूँ, करो सवाल पूछो, चाहे वो नमाज़ रोज़े से मुतालिक हो या अपना बाकी और वुज़ू और तयम्मुम और गुस्ल से मुतालिक हो या कोई वैसे अकीदे से मुतालिक हो या और कोई और सवाल हो। सवाल इल्म की चाबी है, मालूमात करने में, मसला मालूम करने में या कोई सवाल करने में शर्म नहीं करना चाहिए। मौला अली फरमाते हैं कि देखो शर्म हर जगह अच्छी है लेकिन इल्म के हासिल करने में शर्म ना करना वरना महरूम रह जाओगे। हर जगह शर्म नहीं चलती, शर्म बहुत अच्छी चीज़ है, हया शर्म बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इल्म के हासिल करने में हया और शर्म न करना। अगर इल्म के हासिल करने में तुमने हया और शर्म रखी तो महरूम रह जाओगे, तुमको हासिल नहीं हो पाएगा। लिहाजा इल्म के हासिल करने में, सवाल पूछने में, मालूमात करने में, मालूम करने में कोई शर्म की बात नहीं। माशाल्लाह, सब जाहिर सी बात है, या तो हमारा सवाल सही होगा या गलत होगा। सही होगा तो सही जवाब दे दिया जाएगा, सवाल गलत होगा तो उसको सही सवाल कर दिया जाएगा, तो उसमें कोई ऐब नहीं है। या अगर मालूम नहीं है तो यकीनन मालूम किया जाएगा, तो हमको पता चल जाएगा। हमारे अगर हमको मालूम है, हम सवाल कर रहे हैं इस वजह से ताकि ये चीज़ सबको मालूम हो जाए, ये भी एक पहलू अच्छा है, ये भी नीयत अच्छी है कि हाँ हमको तो पता है। लेकिन ये बाकी और दूसरे जो मोमिनीन हैं उनको भी ये चीज़ और ये बात मालूम हो जाए, तो उस लिहाज से भी सवाल करना चाहिए और मालूमात करते रहना चाहिए। बस उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है कि माबूद इस मुख्तसर सी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे इमाम के सहूर में ताजील फरमा और हम सब की दीनी और दुनियावी हाजतों को पूरा फरमा। आप हजरात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम की तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और इसके अलावा दातारी परिवार के मरहूमीन और वो हमारे उलमा और मराजे के जो आज इस दुनिया में नहीं हैं उनकी अरवाह को, और खुसूसन ये जो अभी शिराज में बम वहाँ के ऊपर जो इन तकफीरियों की तरफ से जो हमला हुआ था और वहाँ तकरीबन 15 जायरीन शहीद हो गए, उनकी अरवाह को बख्श दें। بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما